Hi learners, good evening. Welcome to Byju's Exam Prep YouTube channel. I, Dr. Hina Dawa, welcome all of you to the Byju's Exam Prep YouTube channel. I hope I am visible, audible, the BBP is fine. Priyanka ma'am, am I audible? Yeah ma'am, perfect. Great ma'am. Students, just quickly let us know whether we are audible, the BBP is fine. Yes. So I can see a lot of you have started replying also. Great. So good evening to everybody. Welcome to Byju's Exam Prep YouTube channel. I, Dr. Hina and Dr. Priyanka ma'am, welcome all of you for the today's big quiz session in which we both are together. So you can understand that in today's session, how much dumb is going to happen when you two expert faculty are on the platform. So with this, we again welcome you to the most comprehensive preparation platform for all the examinations, that is Byju's Exam Prep YouTube channel. So good evening, everybody. Over to you, Priyanka ma'am. Hi, everybody. This is Dr. Priyanka, and along with Dr. Hina, we welcome you to this session, which is going to be very dhamakedar, dhuedar, and we have brought you such comprehensive questions which are going to help you in cracking your UGC NET, not just NET, in fact, JRFB. So, ho jaiye tayar, and ma'am, chaliye, let's get started. बिल्कुल मैम, अब आप लोगों को पता है ये 3rd of December है हमारा टेस्ट डेट, द एग्जाम डेट इज 3rd of December, सो यू कैन नो हाउ मच वी हैव टू वर्क हार्ड टिल 3rd of December. टाइम तो कम रह गया, कुछ ज्यादा टाइम तो बचा नहीं है, सो वी हैव टू बी इवन मोर एनर्जेटिक एंड इवन वी हैव टू वर्क इवन मोर हार्डर फॉर इट. क्यों सही कह रही हूँ रंजू, बर्नाली, मोमिता, सुष्मिता, केसांग, एलिना, एम आई सेइंग इट राइट? और ज्यादा मेहनत करनी है, करेक्ट मी टू? सो क्विकली कर लीजिए सेशन को ज्वाइन और साथ ही चलते हैं आज के क्विज सेशन की ओर. लेट मी शेयर दी टुडेज क्वेश्चन विद यू. हियर वी गो मैम, इज माय स्क्रीन विजिबल टू यू? या मैम. सो अ क्विक इंफॉर्मेशन आप सबको जैसे कि पता ही है. यस, this is our telegram link. It is by the name of Education by Dr. Hina and Dr. Priyanka. Please har ek student ye ensure kar lijiye ki aap is telegram group ko zarur join kar rahe hain. Abhi nahi kiya to fir isko join karne ka koi fayda nahi hoga, because here we share the links for all the sessions which are conducted for paper number 1 and paper number 2. Byju's exam prep YouTube channel ko aap log join kar sakte hain. Subscribe kar dijiye channel ko. Subscribe karne ke liye niche diye gaye red color ke button mein aapko bell button press karna hai. And ये helpline number है if you want to join our sessions, if you want to attend our YouTube classes or app classes. That means if you want to join our online classroom program, you can call on this number. हमारे free live sessions के लिए आप लोग join कर सकते हैं Tuesday, Thursday, Saturday, YouTube 6 PM and Wednesday and Friday on the app in 6:30 PM. Priyanka ma'am, your timings? It is on. आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं थर्सडे एंड सैटरडे 7 PM शार्प. और अभी जैसे कि आपके एग्जाम्स आ रहे हैं, सो आपकी हेल्प करने के लिए मैं और हिना मैम इसके अलावा और भी हेल्पिंग सेशंस आपके लिए लाएंगे. तो उसके लिए आपको यू विल हैव टू बी कनेक्टेड ऑन अवर ऐप स्पेशली, क्योंकि उसके अंदर आपको और भी डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी कि हम इसके अलावा और कौन कौन से सेशंस लेने वाले हैं. राइट राइट. ट्यूजडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, हम लोग पांचों दिन आपको ऐप पे मिलेंगे. थर्सडे एंड सैटरडे हम लोग मिलेंगे 7 PM और वेंसडे और फ्राइडे को हम मिलेंगे 6:30 PM. तो इसका स्क्रीनशॉट लेके आप लोग कर सकते हैं सेव. चलते हैं आज के क्विज बस सेशन की तरफ, जो कि रहेगा काफी धमाकेदार. 30 क्वेश्चन रहेंगे जो आपको काफी ज्यादा इंकरेज करने वाले हैं. तो नॉन स्टॉप ये सेशन रहेगा जहाँ पे मेजोरिटी के आंसर्स को देखा जाएगा एंड वी विल सी हाउ मच यू आर प्रिपेयर्ड फॉर द एग्जामिनेशन. तो थोड़ा सा ज्यादा रहेगा आज के सेशन में एग्जाम का फील. So over to you, ma'am. This is the question number 1. All right, children. So, which philosophical construct of the curriculum teaches the learner how to think critically rather than what to think? आपके options हैं realism, existentialism, pragmatism या फिर idealism. Come on, जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का सही आंसर. प्रियंका मैम आपको कर चुकी हैं क्वेश्चन अनाउंस, तो come on quickly give the correct answer. मैम, we'll keep a timer for 1 minute. Perfect, ma'am, perfect.
Great. So 10 seconds are gone, 50 left. Ma'am, the pen tab is in your control? Yes, yes, ma'am. Oh. Come on, very good students, very good. Quickly give the correct answer, ma'am. काफी सारे बच्चे answers बिल्कुल सही answer दे रहे हैं, ma'am. हमारे बच्चे ये तो you know they are going to make us proud. Yes, ma'am. Sure. And ma'am, poll भी आ चुका है screen पे, so it is easy for us to see the timing also. Right. का time है, जल्दी से दे दीजिए. करेक्ट आंसर है ना, हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे चैट बॉक्स में आंसर मत दीजिए, वेट कीजिए पोल के आने का एंड देन ट्राई टू गिव द आंसर ओनली एंड ओनली इन द पोल सो दैट आपको कोई कॉपी पेस्ट ना करे. अभी भी बचा है मैम इनके पास कुछ सेकंड्स का टाइम. क्वेश्चन इज बिहाइंड अस बेटा, यू कैन चेंज इट इन फ्रॉम योर स्क्रीन ऑल्सो, आई होप वो आपको विजिबल हो जाएगा. जिस भी स्टूडेंट को इश्यू आ रहा है वो चेक कर सकते हैं. ग्रेट, सो एंडिंग द पोल नाउ बिकॉज टाइम इज अप फॉर द क्वेश्चन नंबर वन. द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन मैम, प्रैग्मेटिज्म. प्रैग्मेटिज्म जो कि बताता है हमें प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी और बताता है कि क्रिटिकली थिंक करना चाहिए रादर देन व्हाट टू थिंक. सो दिस वाज एन इजी क्वेश्चन. अभी बाउंसर्स बाकी हैं. चलिए हिना मैम, लेट्स कम विद द नेक्स्ट बाउंसर. मैम, In the six basic types of learning as given by Tolman in his later theoretical articles, which one is similar to Skinner's conditioned reinforcers? So first is formation of catharsis, equivalence beliefs, field expectancies, and drive discrimination learning. Come on, jaldi se de dijiye is question ka sahi answer sabhi log. Ye thoda sa bouncer question aa gaya hai ma'am. अभी तो मैम हम ना इनका कॉन्फिडेंस बूस्ट कर रहे हैं कि हम भी क्वेश्चंस भी पूछेंगे और डिफिकल्ट भी पूछेंगे. बिल्कुल मैम, तो पोल भी आ जाएगा आपकी स्क्रीन पर अभी फटाफट से. बट मैम हमारे स्टूडेंट्स आपने इतने अच्छे से प्रिपेयर किए हैं दैट आई एम श्योर दे आर गोइंग टू यू नो इवन कवर अप दीज बाउंसर्स विद द राइट आंसर. बिल्कुल मैम, बिल्कुल. ये ऐसे बच्चे हैं ना, सब कुछ आता है मैम, बस ये थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं. हाँ. जब भी क्वेश्चन थोड़ा सा हाई लैंग्वेज में लिख दो ना मैम, तो बच्चों को लगता है कि ये तो हमने किया नहीं है. यही इनकी प्रॉब्लम है, इसीलिए थोड़े स्ट्रेस आउट रहते हैं. तो कम ऑन, जल्दी से दो इस क्वेश्चन का आंसर. संतोष, आप अपनी साइड से पोजीशन चेंज कर सकते हैं, पोजीशन पर आपको इजीली क्वेश्चन नजर आ जाएगा, आप अपनी साइड से भी कर सकते हैं. ग्रेट स्टूडेंट, ग्रेट. तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का क्या है करेक्ट आंसर. लेट मी सी इफ आई कैन चेंज. संतोष, आई होप अब आपको क्वेश्चन सही से विजिबल होगा. दिस इज द बेस्ट वी कैन डू फॉर यू. मैम हमारे इस बाउंसर क्वेश्चन का भी बहुत अच्छे से जवाब दे रहे हैं, सही बच्चे. बिल्कुल मैम, तो जैसे कि मैं देख पा रही हूँ 65% स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन का दिया है करेक्ट आंसर. दैट इज योर ऑप्शन नंबर बी विच इज इक्विवेलेंस बिलीफ. इक्विवेलेंस बिलीफ का मीनिंग होता है स्टूडेंट्स, जहाँ पे आपके सब गोल की सेम वेटेज होती है जस्ट लाइक योर मेन गोल, विच इज इक्विवेलेंट सिमिलर टू स्किनर द कंडीशन रिस्पॉन्स, द बिहेवियर विच यू वॉन्ट टू प्रमोट अगेन एंड अगेन, द बिहेवियर विच यू वॉन्ट टू गेट स्ट्रेंथन. तो इसका करेक्ट आंसर ड्राइव डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, इसका करेक्ट आंसर इक्विवेलेंस बिलीफ है. मूविंग टू द क्वेश्चन नंबर थ्री, मैम ओवर टू यू. Yeah, so an investigator wants to conduct a study on politically active student leaders in educational institutions. So which of the following methods of sampling would be most appropriate? Simple random sampling, quota sampling, purposive sampling, ya fir snowball sampling. Go for it children. Ma'am, inka poll time start kar dete hain. Bilkul ma'am, bilkul. Poll aa jayega inke screen par. वीडियो टीम प्लीज पोल आ जाएगा मैम. हिना मैम, डू वी हैव द एक्सेस टू शिफ्ट द वीडियो ऑन द अदर साइड. मैं भी वही चेक कर रही हूँ मैम, बच्चों का यही आ रहा है. आई कैन डू एनीथिंग. हाँ, शिफ्टेड टू द एक्सट्रीम कॉर्नर नाउ मैम, एक्सट्रीम कॉर्नर पे शिफ्ट कर दिया. हाँ, अभी इनको दिखना चाहिए.
देबाजिनी हम पढ़ रहे हैं कमेंट्स बेटा, डोंट वरी। ग्रेट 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 ग्रेट। तो इस क्वेश्चन के लिए पोल भी आ चुका है मैम इनकी स्क्रीन पर, एंड अभी बट 1 मिनट का टाइमर बचा है। नो शेख इम्तियाज, वी कैन नॉट हैव दी वी कैन वी आर नॉट हैविंग व्हाट यू आस्क्ड मैं भूल गई क्या मैम? मैम एक बच्चे ने कुछ पूछा था। शेख इम्तियाज, आई रेड योर क्वेश्चन बट इट स्किप्ड आउट ऑफ माय माइंड कि आपने क्या पूछा था। चेक करती हूं मैम कि आप स्टूडेंट का नाम है। हां, वी डोंट हैव द टाइमर शेख इम्तियाज, वी डोंट हैव द टाइमर टुडे। सो मूव करते हैं मैम इस क्वेश्चन के आंसर की तरफ। द करेक्ट आंसर मैम, द करेक्ट आंसर इज पर्पसिव सैंपलिंग। आप जानते ही हैं कि अगर इन्वेस्टिगेटर को पता है कि उसे स्टूडेंट लीडर्स के ऊपर ही रिसर्च करनी है, सो ही इज वेरी क्लियर ऑफ हिज पर्पस। ठीक है, तो ये होगा पर्पसिव सैंपलिंग और ये एक प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग का टाइप है। ओके चलिए मैम, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। बिल्कुल मैम, तो आपको बताना है अकॉर्डिंग टू रॉबर्ट एम्बियाडिनी व्हिच लर्निंग टाइप्स प्रीसीड कॉन्सेप्ट लर्निंग। तो आपको बताना है कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले कौन सा आता है, रूल लर्निंग, साइन लर्निंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग, वर्बल एसोसिएशन और एसआर लर्निंग। सो आई शो दिस क्वेश्चन इन हिंदी ऑल्सो क्विकली, 30 seconds फॉर हिंदी एंड 30 seconds फॉर इंग्लिश। तो पहले इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स कर लीजिए अटेम्प्ट। तो आपको बताना है विच इज प्रीसीडिंग कॉन्सेप्ट लर्निंग। ग्रेट स्टूडेंट्स, जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। द पोल इज ऑल्सो ऑन योर स्क्रीन। शेख इम्तियाज, इट्स नॉट पॉसिबल टू हैव द टाइमर इज कमिंग ऑन द टॉप ऑफ योर पोल ओनली। जहां आप देखेंगे जस्ट नाउ लिखा है वहीं टाइमर आता है। प्रतिभा रोमा, एक्चुअली सिस्टम की तरफ से जो है वो हमारी जो फोटोग्राफ है वो उस साइड पे आ रही है। मैम ने भी कोशिश की है कि हमारी जो पिक्चर है वो यू नो एडजस्ट हो पाए, तो वी विल ट्राई अवर बेस्ट। फिर भी आप कोशिश करिए कि आप पढ़ पाए, रेस्ट हम अपने सिस्टम की तरफ से ट्राई कर रहे हैं। So all set for the correct answer students, quickly quickly दे दीजिए answer इस question का। Very good बर्नाली, very good बर्नाली ने formula ही लिख के भेज दिया मैम comment में। It's so nice to read comments like this. Great मैम, great। तो कर देते हैं इस question का poll end और बढ़ते हैं towards the correct answer। The correct answer, okay, करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर सी। तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं, जैसा कि आपको पूरा एक ऑर्डर याद है, वी हैव एन 8 steps जहाँ पे रॉबर्ट एम्बियाडिनी की जो लर्निंग थ्योरी के 8 steps है। अकॉर्डिंग टू दैट ऑब्वियसली साइन लर्निंग, देन आपका वर्बल एसोसिएशन एंड एसआर लर्निंग, जिसमें से एसआर लर्निंग आपका टॉप मोस्ट रहता है। तो साइन लर्निंग, वर्बल एंड एसआर लर्निंग आर द फर्स्ट 3 विच आर प्रीसीडिंग द कॉन्सेप्ट लर्निंग, और उसके बाद आता है रूल एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग। Over to the next question, ma'am. All right. Now, a teacher educator offers immediate comments in the following form for classroom behavior as being practiced by the student teacher. No, you should do it rather this way. This is an example of negative feedback, corrective feedback, positive feedback, ya fir evaluative feedback. Go for it, children. Now I think the questions will be more visible. I have ma'am और भी मैम ने देखो बच्चों, मैम को देखो आप, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपको आंसर्स जो इजीली विजिबल हो, सो अब आप हमें आंसर्स भी अच्छे से दीजिए। ठीक है, हम आपके लिए क्वेश्चंस और क्लियर कर रहे हैं, आप हमारे आंसर्स भी अच्छे से दीजिए। So this is your question in Hindi also.
So 1 minute timer is still left. जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर स्टूडेंट्स. And ask your friends also to join the session. अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ना तो सेशन को लाइक किया है ना शेयर किया है ना सब्सक्राइब किया है. क्विकली कर दीजिए सेशन को लाइक शेयर विद योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू बायजूस एग्जाम प्रेप यूट्यूब चैनल. और इसी के साथ करते हैं पोल को एंड. ओवर टू यू मैम. द राइट आंसर इज करेक्टिव फीडबैक. करेक्टिव फीडबैक यहाँ पे जो टीचर है वो आपको बताना चाह रहे हैं कि जो आपने किया है वो गलत है, लेकिन साथ ही साथ में वो आपको सजेशन भी दे रहे हैं. शी इज शोइंग यू द करेक्ट वे, सो द आंसर विल बी करेक्टिव फीडबैक. एंड चिल्ड्रन वी आर वेरी प्राउड ऑफ यू, सही आंसर दे रहे हो आप लास्ट नंबर्स में. चलिए मैम लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Sure, ma'am. The next question is, which of the following the main purpose of research is to formulate generalization leading to theory building? Phenomenology with subjective frame of reality, participant observation with focus on perspective, symbolic interaction with emphasis on social interaction, and experimentation with controls and manipulation of variables. Roshni, teaching aptitude is there in paper number one also, and for the paper number two of education also. So quickly, session ka de, question ka dijiye correct answer. Within a second, the poll will also be visible to your on your screens. Video team, poll please. Shazia, now the question is visible, Vida. What is the... Vida, aap to question pura clearly visible. Visible. It is visible, ma'am. In fact, hum visible nahi hai. Ma'am ne bahut sahi bola, question to visible hai, hum log kam visible hai thode. Priya Rawat, the question is in Hindi also. Aap please screen pe dekhi, question is tamhe Hindi mein aa chuka hai. And poll, Ajay, please. Anusri, we are also requesting video team to provide with the poll. Do not worry, poll Ajay ka. So quickly, Bachchalwati, question ka de dijiye correct answer. And the ones who are still not like the session, session ko like karke apne baaki friends ko bhi bulao. Help us achieve, you know, 300 viewers. Aane do 300 bachcho ko, pata to lage competition kitna hai. Aur dekho, poll bhi aa chuka hai aap logo ki screen par. एंड मैम इनको हम ये भी एक चीज बताते हैं कि जो नॉलेज है उसमें शेयरिंग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है. तो मोर यू शेयर द मोर यू आर गोइंग टू गेट. सो शेयर द सेशन विद योर फ्रेंड्स, आस्क देम टू जॉइन एंड लेट्स जस्ट यू नो हैव मेक द मोस्ट आउट ऑफ इट. बिल्कुल सही बात है मैम. जितना ये लोग और कॉम्पिटिटर्स को बुला के लाएंगे उतना इनके लिए यू नो करेक्ट स्ट्रैटेजी बिल्डअप कर पाएंगे कि भाई कौन ऐसा जो हमसे आगे चल रहा है. बिल्कुल बिल्कुल मैम बिल्कुल. तो जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर. मैं देख रही हूँ 88% पोल एक ही तरफ मूव कर रहा है, एक ही डायरेक्शन में जा रहा है. सो 88% स्टूडेंट्स हैव गिवन द करेक्ट आंसर व्हिच इज ऑप्शन नंबर डी. करेक्ट, एक्सपेरिमेंटेशन के अंदर यू आर एबल टू बिल्ड जनरलाइजेशन, यू आर एबल टू कम अप टू जनरलाइजेशन जो कि आपको एक फर्दर कॉन्सेप्ट या थ्योरी बिल्डअप करने में हेल्प करता है. ओवर टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 10-7. ऑल राइट, सो ये है एजुकेशनल फिलोसफी से वेदांत का क्वेश्चन. द नियरेस्ट कोश टू आत्मा अकॉर्डिंग टू वेदांत फिलोसफी इज कॉल्ड व्हाट? प्राण माया कोश, मनोमाया कोश, विज्ञान माया कोश या फिर आनंद माया कोश? बहुत सिंपल आंसर है इसका, बहुत सिंपल क्वेश्चन. मैम मुझे ऐसा लगता है 30 seconds बहुत होते हैं ऐसे क्वेश्चंस के लिए, क्या कहते हो आप? जी मैम, ये वो क्वेश्चंस हैं जो बच्चों को बफर टाइम से भी कम एक्चुअली वहां से बफर टाइम उनका बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा. आई डोंट थिंक सो, इस क्वेश्चन के लिए आपको हिंदी वर्जन भी चाहिए होगा, बट मैं फिर भी शो करूंगी. आपको बताना है क्लोजेस्ट कोश और आत्मा. मैम हिंदी में शो कर दो. आंसर्स आ गए मैम इनके सही. बिल्कुल, तो आपके पास हिंदी में भी क्वेश्चन आ चुका है, बिकॉज इतना सिंपल क्वेश्चन है कि आपको ज्यादा जरूरत पड़ेगी नहीं गाइडेंस में. बट कोई बात नहीं, हम फिर भी वेट कर रहे हैं पोल का आने का. करेक्ट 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 करेक्ट, काफी बच्चे मैम सही आंसर दे रहे हैं. सही में मैम,
साथ में एक्सप्लेनेशन भी दे रहे हैं मैम कई हमें जरूरत ही नहीं एक्सप्लेन करने की तो मुझे लग नहीं रहा है मैम कॉल आ रहा है हम चलते हैं आंसर की तरफ राइट तो करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर डी जो की है आप मैम आनंदमय कोश जस्ट जब से जो अंदर वाला कोश होता है आनंदमय कोश जिसको ब्लिस कोश कहते हैं और सबसे जो आउटर होता है वो होता है प्राणमय कोश ठीक है चलिए मैम बिल्कुल मैम तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन देखोगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज द कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट अप्रोचेस टू वैलिडेट इंफॉर्मेशन स्ट्रेटजीज एंड रिजल्ट्स इन अ रिसर्च स्टडी इज टेक्निकली नोन एज डैश तो अब इस क्वेश्चन के लिए पोल भी आ रहा है आपकी स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे मैम हमारे पुराने क्वेश्चन का 83% सही जवाब दिया है बच्चों ने बिल्कुल मैम बिल्कुल ये बच्चे आज तो पूरे जोश में है मैम ग्रेट स्टूडेंट्स तो जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर और पोल भी इसी साथ बात पे आपकी स्क्रीन पर आ चुका है ग्रेट ग्रेट गोइंग एवरीबॉडी ये तो हिंदी और इंग्लिश एक ही स्क्रीन पर है तो मेटा एनालिसिस ट्रायंगुलेशन ट्रेंड एनालिसिस या क्रॉस वैलिडेशन कौन सा करेक्ट आंसर है आपको ये बताना है सो 1 मिनट टाइमर है सबके पास एंड नाउ गिव द आंसर इन द पोल एंड नॉट इन द चैट बॉक्स ग्रेट तो हम कर रहे हैं पोल का एंड द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज योर ट्रायंगुलेशन ट्रायंगुलेशन क्या होता है वेयर यू यूज मल्टीपल मेथड्स और यू आर यूजिंग मल्टीपल सोर्सेस बेसिकली इन अ क्वालिटेटिव रिसर्च जहां पर आप किसी कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग को बिल्डअप करना चाहते हैं यूजिंग मल्टीपल सोर्सेज यूजिंग मल्टीपल डेटा गैदरिंग टूल्स और यूजिंग मल्टीपल मेथड्स इन क्वालिटेटिव रिसर्च तो इसको हम कहते हैं ट्रायंगुलेशन नेक्स्ट क्वेश्चन मैम So, which of the following research designs utilizes data from individuals, autobiographies, and personal talks or discussions? Grounded theory design, narrative research design, case study, या फिर ethnographic design? तो जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर And I think the poll is also visible on your screens. No, it's not there yet. कोई बात नहीं आप लोगों को अगर poll नहीं दिख रहा है you can give the answer in the chat box. To all those who are giving the right answer, especially the students who are, you know, हमारे साथ course में जुड़े हुए हैं, let me just tell you, Hina ma'am and I, we are proud, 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 proud of you guys. बहुत सारे सही answers दे रहे हो आप. Fantastic. बिल्कुल ma'am. और चलें ma'am फिर answer. हाँ जी ma'am. बिल्कुल बिल्कुल ma'am. बिल्कुल ma'am. तो कहते हैं नहीं. I think call आने वाला है. चलिए तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मैम नैरेटिव रिसर्च डिजाइन नैरेशंस यानी कि बोल के जो चीजें 1-to-1 होती हैं तो जब आप एक रिसर्च करते हो और आप इंडिविजुअल से डायरेक्ट बात करते हो या उनकी खुद की लिखी हुई किताबें जो उन्होंने बोली हैं या पर्सनल टॉक्स तो उसे नैरेशंस बोला जाता है और ये नैरेटिव रिसर्च डिजाइन में काउंट होता है लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन मैम Who used to term management by objectives for the first time? Who has used this term management by objectives? Jaldi se de do iska correct answer. Great students going great. Debajini, from both of us, thank you so much. Even we have a big pleasure to have you. Great, ma'am. बिल्कुल सही बात है, ma'am. ये इन बच्चों की वजह से ही we are feeling proud and we are at such a place
बिल्कुल, तो हमें अब आने वाले समय में और भी ज्यादा प्राउड फील कराएंगे जब ये सब लोग जीआरएफ लेके आएंगे मैम। हम इन्हीं में से इंटरव्यू करवानी है हमने टॉपर्स की। बिल्कुल मैम, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हो मैम। ये कहीं ऐसा ना हो मैम हम सेशन करते करते थक जाएं तो फिर सारे ही होने वाले हैं इस बार। देखो पोल भी आ चुका है स्टूडेंट्स आप लोगों की स्क्रीन पर, एंड अभी तक आप में से करेक्ट आंसर सिर्फ 2 या 3 बच्चे कर पा रहे हो। जल्दी से दो करेक्ट आंसर, थोड़ा सा टेढ़ा बाउंसर क्वेश्चन रहा है मैम ये बच्चों के लिए। हाँ मैम देखो इजी कर दिए, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे हमने 2 दिन पहले किया है 3 दिन पहले किया है, तो ऐसे क्वेश्चंस भी जरूरी होते हैं ना मैम जो इन्होंने तो बिल्कुल दो जल्दी से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। जो इस बार मैम पोल का रेशियो जा रहा है ना वो टूवर्ड्स दी डाउन में जा रहा है मैम। मैम पते ऐसे क्वेश्चन जरूरी होते हैं। हाँ अपनी बुक प्रैक्टिस ऑफ मैनेजमेंट में इसके बारे में बात करी थी, जहां पे उन्होंने ये बताया है कि किस तरह से आप ऑर्गेनाइजेशन की प्लानिंग को और इम्प्रूव कर सकते हो। यू कैन हेल्प एन ऑर्गेनाइजेशन इन इफेक्टिव प्लानिंग इन इफेक्टिव मैनेजमेंट बाय सेटिंग द ऑब्जेक्टिव्स। So next question, ma'am. In the two lists given below, list 1 gives the name of leadership style, while list 2 indicates their power bases. हमारी तरफ से थोड़ी सी printing mistake है, उसको आप forgive कर दीजिएगा. So match the two lists. List 1 है leadership style, telling style, selling style, participating style and delegating style. और पावर बेसिस बताए गए हैं एक्सपर्ट पावर, रेफरेंस पावर, लेजिटिमेट पावर, इंफॉर्मेशन स्टाइल एंड कोर्सिव पावर। गो फॉर इट चिल्ड्रन। एंड मैम ये क्वेश्चन देखने में जरूर बाउंसर लग रहा है लेकिन ये है नहीं, बहुत ही सिंपल है मैम, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है मैम, बस थोड़ा क्वेश्चन का फॉर्म थोड़ा वो कर रही है बच्चों को डराने वाला और ये सारे बच्चे इसका दे देंगे सही आंसर मैम। तो जल्दी से बता दीजिए कि कौन सा लीडरशिप स्टाइल करेक्टली मैच हो रहा है विद द पावर बेसिस। एंड आई एम गोइंग टू शो यू द क्वेश्चन इन हिंदी आल्सो बट 30 सेकंड्स अभी ओवर नहीं हुए हैं तो जल्दी से दे दो आंसर। 50 स्टूडेंट्स आर गिवन देयर वोट, क्विकली बाकी स्टूडेंट्स भी अपना वोट दीजिए। करेक्ट चैताली, वेरी गुड चैताली, डूइंग गुड। सो गोइंग टुवर्ड्स द हिंदी वर्जन। वेरी गुड, वेरी गुड मैम, आपने ये यूनिट बहुत अच्छे से करवाई है। दिस इज अ डिफिकल्ट यूनिट बट मैम इस यूनिट में ना बच्चों को डर लगता है लेकिन आज का ये यूनिट कम पढ़ाया जाता है ना इसलिए मैम बच्चों को अदरवाइज ही सिंपल यूनिट है। सही में मैम, तो करते हैं फिर इस क्वेश्चन के पोल का एंड बिकॉज ऑलरेडी 1 मिनट अप हो चुका है। तो देख लेते हैं कितने स्टूडेंट्स ने इसका करेक्ट आंसर दिया है। 50% कितने मैम? मैम 55% स्टूडेंट्स गए हैं ऑप्शन बी के साथ एंड विच इज द करेक्ट आंसर मैम, तो ऑप्शन नंबर बी ही है आपका करेक्ट आंसर। देखिए टेलिंग स्टाइल में क्या होता है, आप जाते हैं आप अपने एम्प्लॉयज को बताते हैं व्हाट हैज टू बी डन और एम्प्लॉयज का शेयर नहीं रहता है, ठीक है। देन व्हेन यू कम टू मैम स्क्रीन से आ रही है? हाँ मैम, परफेक्ट मैम। देन आपका आता है सेलिंग स्टाइल। सेलिंग स्टाइल में आप क्या करते हैं, यू गो यू इन्फॉर्म दी एम्प्लॉयज बट आप उनको ऐसे शो करते हैं कि एज इफ द डिसीजंस आर गुड फॉर देम। देन इट इज पार्टिसिपेटिंग स्टाइल वेयर यू आर टेकिंग द इनपुट फ्रॉम योर एम्प्लॉयज, मिलकर काम करना। एंड डेलीगेटिंग इज आप हो गए हैं एज अ मैनेजर, आप रेस्ट मोड में आ गए हैं और आप एम्प्लॉयज को कह रहे हैं जो जैसे लग रहा है वैसे करो और फटाफट काम को अच्छे से कर लो। सो यू आर पुटिंग द थिंग्स ऑन टू देम एंड गिविंग देम द कंप्लीट अथॉरिटी टू प्लान एज पर देयर विश। आप बस मॉनिटरिंग के लिए जाते हैं। सो ओवर टू द नेक्स्ट क्वेश्चन मैम। यस ओके, so a teacher prepares a list of latest arrivals in the various libraries of the college of a university.
So his list reflects the number of books as reported. So which of the measurement scales is implied in this? Nominal, interval, ordinal or ratio? ध्यान से पढ़िए इस क्वेश्चन को. बहुत सिंपल आंसर है, बट अगर आप कुछ मिस कर देंगे कीवर्ड तो यू विल गो विद द रॉन्ग वन. बिल्कुल सही बात कही है मैम ने. तो करेक्ट आंसर को चूज करो इस क्वेश्चन के फटाफट. एंड द पोल इज देयर ऑन योर स्क्रीन. बिल्कुल सही. स्टूडेंट्स इट्स अ रिक्वेस्ट, अगर आपको पोल दिख रहा है तो ट्राई टू गिव द आंसर इन द पोल ओनली, डोंट राइट इन द चैट बॉक्स. बच्चे मैम साथ साथ में गप्पे भी मार लेते हैं चैट बॉक्स में. बिल्कुल मैम बिल्कुल, ये थोड़ा वो लगा के रखते हैं, एनवायरनमेंट बना के रखते हैं. सो यस, Till the timer is left, come on, जल्दी से दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर. 1 minute होते ही you'll end the poll. Yes, ma'am, ma'am, poll को कर दिया गया है end. And to what the answer, ma'am? The right answer is ratio scales. यहाँ पे बात की जा रही है number of books की, तो ना interval लगेगा, ना rank के लिए ordinal लगेगा, और ना नाम के लिए nominal. तो यहाँ लगेगा ratio scale. Correct, ma'am. चलते हैं आगे मैम. Who developed the concept of functional autonomy of motives? तो जल्दी से question का correct answer दे दिए. दे दीजिए functional autonomy of motives. Come on, students. ये भी थोड़ा सा bouncer question लग रहा है. करेक्ट. मैम सही दे रहे हैं आंसर्स, काफी सही बात है मैम. बच्चों को हर एक चीज आती है मैम, हम इन्हें हल्के में ले लेते हैं मैम. सुपर इजी है मैम ये क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू फ्यू स्टूडेंट्स को पढ़ना कह रहे हैं. अक्सर हमें बेटा आपका क्वेश्चन नहीं पता, हम रिप्लाई कैसे करेंगे. और मैम ये बच्चे जो सुपर इजी कह रहे हैं, ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि प्रैक्टिस रेगुलरली की है इन्होंने. बिल्कुल मैम, बिल्कुल कल ही पढ़ा है मैम थ्योरी बाय अल्कॉट. गुड, सो पोल भी आ चुका है, जल्दी से दे दीजिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर. ग्रेट, तो 92 स्टूडेंट्स दे चुके हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, और सॉरी पोल डेट पे वोट कर चुकी हैं. एंड स्टूडेंट्स 300 का टारगेट हमें एटलीस्ट चाहिए चैट में. तो आपने अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किया है या नहीं किया है? मैम का और मेरा भी ना जो हम लोगों का जोश लेवल है वो आपके नंबर्स और क्वालिटी दोनों के साथ बढ़ता है. बिल्कुल मैम, बिल्कुल. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर डी, दैट इज अल्कोट. अल्कोट में बात करिए फंक्शनल ऑटोनॉमी की, जिसका मतलब है वेयर यू आर हैविंग इंडिपेंडेंस. तो जब भी आपके जो मोटिव्स हैं, जब भी आप किसी काम को इंडिपेंडेंटली करना चाहते हैं, या एनी द वर्ड फंक्शनल ऑटोनॉमी इटसेल्फ टॉक्स अबाउट द इंडिपेंडेंस ऑफ द मोटिव्स. जहां पे जैसे आप परफेक्शन चाहते हैं, फॉर बिकमिंग परफेक्ट आप कोई भी वे आउट ले रहे हैं टू हैव द परफेक्शन, एक एग्जाम्पल है. सो दिस इज गिवन बाय अल्कोट. नेक्स्ट क्वेश्चन मैम. All right. The Duchenne is the most common type of spina bifida, multiple sclerosis, muscular dystrophy, या फिर traumatic brain injury. Momita, even if your friends are not giving the net exam, आप अपने junior seniors को बुला लीजिए जो इस teacher education field से belong करते हैं.
मैम देखिए लैक्स बच्चे अपियर होते हैं ना, लेकिन ये लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है क्या कि मतलब द स्टूडेंट्स डोंट नो व्हाट इज इट? नहीं तो मैम क्या पता अभी वो कुछ और कर रहे हो, अब तो मैम फेस्टिवल्स भी चले गए हैं, सो दे शुड हैव कम. और अब तो ये भी इशू नहीं है कि आज 6 PM क्लास होती थी और 6:30 हो रही है, तो 6:30 हो रही है तो आ जाना चाहिए था. 5:30 होती फिर भी मानते मैम. ये हो सकता है मैम बिकॉज क्योंकि आज का टाइम चेंज हुआ है ना, तो माइक भी वो कंफ्यूज हो गए हो या क्या सोचा हो. जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, या आप ऑलरेडी पहले कर भी चुके हो. तो मैम मूव करते हैं इसके आंसर पे. मैम जी मैम ये मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है जो कि जेनेटिक डिजीज होता है, जिसके अंदर मसल्स जो हैं आपकी टाइम के साथ साथ वीक होती रहती हैं. सो इट इज अ टाइप ऑफ मस्कुलर डिस्ट्रॉफी. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन मैम. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ स्टूडेंट्स विद लर्निंग डिसेबिलिटीज. They show perceptual impairment affecting perceptual skills such as thinking and reasoning. They learn in the same way as efficiently as their classmates. They display academic performance higher than expected, or they have the emotional problem, which is one of the primary causes of their learning disabilities. And now you're going to have the poll also for this question. No, Shakib, that it was only for today that the session was at 6:30 PM since both the teachers had to come jointly. Otherwise, the timing remains the same for me also and for Priyanka ma'am also. बस यही है मैम कि अभी इनको थोड़ा सा एक्टिव रहना पड़ेगा. जैसे मैं और आप डिस्कस कर रहे थे that we will be coming up with more sessions. So they'll have to be a little more active. आप लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए स्टूडेंट, वहाँ पे हर एक चीज आप लोगों से शेयर कर दी जाती है. अदरवाइज द टाइमिंग्स आर द सेम फॉर मैम आल्सो एंड फॉर मी आल्सो, सो डू नॉट वरी अबाउट द टाइमिंग्स. जस्ट हम एक्स्ट्रा सेशन लेके आएंगे जिसके बारे में आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा. तो ये रहा क्वेश्चन हिंदी में भी. निम्नलिखित में से कौन सा कथन अधिगम में क्षमता वाले छात्रों के संदर्भ में सही है? So 1 minute timer is about to get over for this question, and I can see option number A go. बहुत ज़्यादा बच्चों ने pick करा है as the correct answer, and ideally the correct answer for this question is option number A. जी हाँ, आपसे पूछा गया था कि learning disability के लिए कौन सी statement correct है. तो yes, they show perceptual impairment. That means the way they are perceiving the things, the way they are looking at the things. तो उनको कहीं ना कहीं recognizing में भी problem रहती है, which is one clear indicator of the learning disability. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. हाँ मैम, इससे पहले आनंदी है, वो पूछ रही है कि मैम व्हाई 1 PM क्लास इज नॉट देयर. आपको अपने डैशबोर्ड पे बच्चे चेक करना पड़ेगा बिकॉज क्लास टाइमिंग्स थोड़े से चेंज हुए हैं. सो आप प्लीज अपना डैशबोर्ड इनको बता दीजिएगा पेड क्लासेस के बारे में. हाँ हाँ, वो मैम ये पेड क्लास का ही पूछ रही है. सो टाइम थोड़े चेंज हुए हैं बच्चे, यू विल हैव टू चेक इट इज 3:30 PM एंड 5:30 PM. वो आपको अपने डैशबोर्ड से चेक करना पड़ेगा, हमने अपडेट किए हैं टाइम्स. चलिए लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 16. मैच द फॉलोइंग टू सेट्स गिवन बिलो. सेट वन जो है वो कंसिस्ट कर रहा है टर्म्स रिलेटेड टू स्पेसिफिक डिविएशंस, एंड सेट टू टेल्स यू अबाउट रिजल्टेंट इम्पेयरमेंट्स. तो आप इनको पढ़ सकते हैं. सेरेब्रल पाल्सी है, कॉन्जेनिटल सिस्टोमेलोगारा वायरस है, डिसलेक्सिया है, निस्टिगैमस है, और इसके साथ इम्पेयरमेंट्स हैं जो आप पढ़ सकते हैं. एंड स्टार्ट आंसरिंग. आपके पेड क्लासेस से रिलेटेड जो भी टाइमिंग्स की चेंज है, चाहे मैम का चाहे मेरा, वो आपके डैशबोर्ड में विजिबल है.
Safina, definitely we will bring more sessions. Zoom आप अपनी साइड से कर सकते हैं. You can increase the resolution from your side. तो मूव करते हैं मैम इस क्वेश्चन के आंसर की तरफ. एंड द करेक्ट आंसर मैम इज ऑप्शन डी मैम. इंग्लिश में मैम प्लीज. ऑप्शन डी जो सेरेब्रल पैल्सी है आपको पता ही है इट्स अ डिसऑर्डर रिलेटेड टू मूवमेंट्स एंड पोस्चर. और जो आपका कॉन्जेनिटल वायरस है सिस्टोमेगेलो वायरस ये एक तरह का आपका हर्पीज रिलेटेड टू इन्फेक्शन है. और निस्टगैमस जो है वो आपका By rapid involuntary movement of eyes होता है जिसके कारण आपको dizziness होती है. और आपको dyslexia का तो पता ही है I am sure. So let's move to the next question ma'am. Yes ma'am. The next is an investigator studied the relationship between choice of stream that is arts, science and commerce and the development of reasoning ability. This study may be classified as sample survey study, ex post facto study, experimental study, or phenomenological study. So this is my question number 17. Great, easy question students. I hope ये question आप पहले कर चुके होंगे या पढ़ चुके हैं. And you know the meaning of all these researches. Simple question. रोमा राइट बिल्कुल सही बोला रोमा. यस यस इंदु. तो मैम की और मेरी ये कोशिश होती है कि जिसमें भी आप कम परसेंटेज जो होते हैं बच्चे जो कम परसेंट यू नो आंसर सही देते हैं या इनकरेक्ट ज्यादा देते हैं तो हमारी कोशिश होती है हम उनको रिपीट करें ताकि यू कैन इम्प्रूव ऑन दीज क्वेश्चंस. तो चलते हैं इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की तरफ. द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर बी दैट इज एक्स पोस्ट फैक्टो स्टडी. दैट मींस समथिंग व्हिच इज डन एंड यू आर स्टडीइंग इट आफ्टरवर्ड्स. तो रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट को स्टडी किया जाता है थिंग्स व्हिच आर ऑलरेडी डन और आप उसको बाद में देख रहे हैं जैसे कि ऑलरेडी सब्जेक्ट चूज हो चुके हैं आप बाद में उसका इफेक्ट स्टडी कर रहे हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन मैम. सो इन द फॉलोइंग टू लिस्ट्स लिस्ट वन प्रोवाइड स्टेज ऑफ टीचिंग एंड लिस्ट टू जो है वो लिस्ट कर रही है एक्टिविटीज अंडरटेकन ड्यूरिंग दीज स्टेजेस. और आपके पास स्टेजेस ऑफ टीचिंग है प्री एक्टिव स्टेज इंटरक्टिव स्टेज पोस्ट एक्टिव स्टेज. और एक्टिविटीज अंडरटेकन है डिटरमाइनिंग ऑब्जेक्टिव्स एंड प्लानिंग इंस्ट्रक्शन रेट्रोस्पेक्टिव लुक एट इंस्ट्रक्शन एंड गेटिंग फीडबैक होल्डिंग मीटिंग्स विद पेरेंट्स और इम्प्लीमेंटिंग द प्लान मोटिवेटिंग एंड लीडिंग. गो फॉर इट चिल्ड्रन. Sure, Shaking Class, we will bring more such sessions in the coming time. Good, Karunya. I hope aap aise hi join karte rahenge. Good. मैम देवाजी नहीं कह रही है आई नो द आंसर बट आई कैन नॉट रीड इट. सही बात है मैम ये बच्चे भी ना बहुत ही मैम लेकिन काफी स्टूडेंट्स बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं इस क्वेश्चन का. चलते हैं मैम टुवर्ड्स द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन मैम. इट्स ऑप्शन नंबर सी मैम. या मैम बिल्कुल मैम. प्री एक्टिव स्टेज जो है उसके अंदर आप क्या करते हैं यू Determine the objectives, plans and instructions, ठीक है. और interactive में आप क्या करते हैं you implement. और post में क्या करते हैं आप retrospective look देते हैं instruction पे and you get the feedback. So this is very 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 simple.
चलते हैं मैम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. द नेशनल एडवाइजरी कमेटी रिपोर्ट 1993 हेडेड बाय यशपाल जी इज एंटाइटल्ड एज डैश एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट लोड ऑफ स्कूल बैग रिनोवेशन एंड रिविजनेशन ऑफ हायर एजुकेशन इन इंडिया और लर्निंग विदाउट बर्डन. हाँ देवाजनी, हम आप पे बिल्कुल बिल्कुल फेथ करते हैं, बट यहाँ पे मैं एक चीज जरूर बोलना चाहूंगी मैम. कभी कभी ना स्टूडेंट्स ने, आपको पता है यूजीसी नेट में भी प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, तो बच्चों को कर करके उनके आंसर्स या ऑप्शंस रटे होते हैं. तो नेक्स्ट टाइम व्हेन दे सी अ सिमिलर क्वेश्चन रिलेटेड टू इट, वो ऑप्शन मार्क कर देते हैं और इनको ये नहीं पता होता कि ऑप्शंस चेंज किए होते हैं. क्योंकि मैम वो है इतने सही प्लेटफॉर्म पे कि हम लोग उनको डेली बेसिस पे इतने क्वेश्चंस दे रहे हैं, मैम दे रही है, मैं दे रही हूँ, प्लस आपको मॉक टेस्ट भी मिल रहे हैं, तो ऑलरेडी आपके पास एक बल्क हो चुका है क्वेश्चंस का. तो हाँ, बट हम आंसर चेंज कर देते हैं तो होगा ना मैम. हम ऑप्शन टॉपिक्स तो वही है, बस इधर से कभी उधर घुमाना है, कभी उधर से, क्वेश्चंस का फ्रेमिंग चेंज हो रहा है. राइट राइट, प्ले ऑफ जैसे कहते हैं ना मैम, गेम ऑफ वर्ड्स. Am I audible now? हाँ, perfect ma'am. Perfect, perfect ma'am. Can you hear me? Hina ma'am, can you hear me? Ranga ma'am. Yeah, yeah. Can you hear me, ma'am? Hina ma'am, can you hear me? Are we audible, children? Please let me know in the comment section. Is ma'am and I, we are audible? Priyanka ma'am. Hanji ma'am, Hanji, I can hear you ma'am. Ma'am, you are not audible. I'm not audible? I should be. Please let me know in the comment section. Am I audible? Yes ma'am, audible. So the correct answer for this question is option number D, that is learning without burden. Right. So next question, ma'am. So when findings of a given study are generalized for a population, it involves what? Both type 1, type 2 error, neither type 1 nor type 2 error, type 1 error or type 2 error? Can you hear me now? Yes, ma'am. Ma'am, there was an issue from my side. Okay. Ma'am, हमारा सिस्टम भी थक जाता है ना थोड़ा लैपटॉप. हाँ ma'am. Actually switch करने में हो गया ma'am. Great students, जल्दी से दे दो answer. स्टूडेंट्स ने वोट दे दिया है. नो चेताली, अगेन अगेन रीड इट अगेन. सो चलते हैं मैम करेक्ट आंसर की तरफ. जब भी हम कोई भी स्टडी जनरलाइज करते हैं पॉपुलेशन में, तो बोथ टाइप वन और टाइप टू दोनों एरर्स हमसे हो सकते हैं. सो इसका सही आंसर है बोथ टाइप वन एंड टाइप टू एरर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट सीक्वेंस ऑफ लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स फ्रॉम सिंपल टू द कॉम्प्लेक्स लेवल. रिमेम्बरिंग, एनालाइजिंग, क्रिएटिंग, इवैल्यूएटिंग. रिमेम्बरिंग, क्रिएटिंग, एनालाइजिंग और इवैल्यूएटिंग. Then you have remembering, analyzing, evaluating, creating, or remembering, evaluating, analyzing, and creating. So come on, quickly give the correct answer for this question. Simple question, Anna ma'am. Kar lena chahiye. Bilkul simple question, Anna. No, Zeba, there is no buffering.
Great going, students. Great going. तो मैम मुझे जैसे कि लग रहा है काफी बच्चे सही आंसर दे ही रहे हैं, तो आंसर की तरफ ही चल देते हैं. तो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन नंबर सी. अगर आपको ब्लूम्स टैक्सोनॉमी का रिवाइज वर्जन याद है फॉर द कॉग्निटिव डोमेन, तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल बन जाता है, दैट इज रिमेम्बरिंग, एनालाइजिंग, इवैल्यूएटिंग एंड क्रिएटिंग. और अगर आप उसका ओल्ड वर्जन देखेंगे, देन इवैल्यूएटिंग वाज द हाईएस्ट, बट नाउ इट इज क्रिएटिंग इज द हाईएस्ट वन. नेक्स्ट क्वेश्चन मैम. सो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक, मीन, कोरिलेशन, स्टैंडर्ड डिविएशन, काई स्क्वायर. और मैम इनको ना 15 सेकंड से ऊपर ज्यादा नहीं देना चाहिए टाइमर. बिल्कुल मैम, इसका तो हम पोल ही रोक बर्नाली ने मैम अच्छे शॉर्टकट्स क्रिएट कर लिए हैं. करेक्ट सुपर्णा, द रिवाइज वर्जन इज बाय ग्रासवॉल एंड एंडरसन. और उससे भी रिवाइज आ गया मैम, एक बूम्स डिजिटल टैक्सोनॉमी. लेकिन इस बार बच जाएंगे मैम, अगली बार के स्टूडेंट्स के काम आएगा. मैम नेक्स्ट टाइम इनको कम देना है टाइम, बहुत टाइम मिल रहा है मैम इनको, इनको हमने ना टाइम मैनेजमेंट. चलिए मैम फिर इसके आंसर की तरफ. चलिए मैम, इसका आंसर सिंपल है, काई स्क्वायर. आपको पता ही है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स और इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स का डिफरेंस क्या होता है. डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में आता है आपका मीन आ गया, आपका मीडियन आ गया. और वैसे मैम इसमें एक आंसर बी भी होना चाहिए था, कोरिलेशन और काई स्क्वायर दोनों ही जो है वो इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक है. तो क्योंकि वो ऑप्शन में इनका कोडिंग नहीं दी हुई, सो कोरिलेशन और काई स्क्वायर जो है वो दोनों ही इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक में है. और जो भी जैसे आपका मीन हो गया, मीडियन हो गया, मोड हो गया, स्टैंडर्ड डिविएशन, तो जो भी आपकी नॉर्मैलिटी दिखाने में काम आते हैं स्टेटिस्टिक्स, उसको डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स कहते हैं. और डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स पे आगे हायर ऑर्डर स्टेटिस्टिक्स जैसे कि कोरिलेशन, रिग्रेशन, काई स्क्वायर, एनोवा लगने वाली स्टेटिस्टिक को हम कहते हैं इन्फरेंशियल स्टेटिस्टिक. तो वो बच्चे जिन्होंने बी या डी ऑप्शन बताया था वो बिल्कुल सही है, राइट आंसर है बी एंड डी बोथ. The next question is, which one of the following is an essential part of the curricular design process? Demographic features of the community, developmental index of the parents, consideration of input process and output of instruction, and affiliation of the school to a particular school board. अक्सर आप प्लीज अपना डाउट डाउट सेक्शन में डाल दीजिएगा बेटा, बिकॉज आपका डाउट ऊपर चला जाता है, दैट इज व्हाई वी आर नॉट एबल टू सी टू इट. अगर हमें विजिबल होता तो मैम या मैं आपको आंसर कर देते, एक्चुअली वी आर नॉट एबल टू सी द डाउट. सो अक्सर आप डाउट सेक्शन में डाल दीजिएगा, चाहे मैम को चाहे मुझे. मैं चेक करती हूँ मैम क्या है अक्सर का, क्या पूछा है अक्सर ने, बिकॉज चैट बहुत ज्यादा होती है ना मैम, ऊपर चली जाती है, पता नहीं चलता. राधर मैं तो कहती हूँ आपके डाउट्स होते हैं तो अपने कॉपी पेस्ट करके दोबारा लिख दिया करो ताकि हम देख तो लें. हम अब तो चैट भी पीछे आगे चली गई है. तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो ऑलरेडी आप लोग दो बार कर चुके हैं करिकुलम यूनिट में. द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज डेमोग्राफिक फीचर्स ऑफ द कम्युनिटी. एग्जैक्टली जहाँ पर आपका स्कूल है और किस एरिया के लिए आप करिकुलम डिजाइन कर रहे हैं, क्या वहाँ की नीड्स एंड डिमांड्स है, उनको केटर करते हुए यू डिसाइड द करिकुलम फॉर दैट पर्टिकुलर कम्युनिटी. नेक्स्ट क्वेश्चन मैम. मैम एक मिनट में अख्तर का जरा क्वेश्चन आंसर कर देती हूँ. अख्तर जो ऑप्शंस चार थे जिनकी आप बात कर रहे हो, गैगनेस हायरार्की की जो ऑप्शन है उसके हिसाब से हमने प्लेसमेंट की है, ठीक है. वो जो 7-8 ऑप्शंस की बात कर रहे हो वो सारे नहीं है, तो उसके हिसाब से जो ऑप्शन बनता था वो आपका आंसर हमने दिया हुआ है. अगर सारे होते फिर आप कह सकते थे. अगर आपको सीक्वेंस बताना था कि कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले कौन कौन से आते हैं, आउट ऑफ 8 कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले कौन सा आता है. चलिए, RMSA वॉज रिलेटेड टू विच, एलिमेंट्री एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन, हायर एजुकेशन, प्री प्राइमरी एजुकेशन. 15 सेकेंड भी नहीं, 10 सेकेंड बच्चों.
Very good. Very, very good. Get going, get going. इसका आंसर बहुत ही सिंपल मैम, सेकेंडरी एजुकेशन, सेकेंडरी एजुकेशन. और अभी रमसा सर्व शिक्षा अभियान और टीचर एजुकेशन को समग्र शिक्षा के अंदर डाल दिया गया है. ये आपको एक्स्ट्रा बाइट दे रहे हैं नॉलेज की. आरएमएस से डील करता है सेकेंडरी एजुकेशन, और अभी आरएमएस से सर्व शिक्षा अभियान और टीचर एजुकेशन आ गए हैं समग्र शिक्षा अभियान के अंदर. चलिए मैम, हमारे स्टूडेंट्स को आज वैसे मैम इनको आइडिया होगा, जिनको नहीं था तो काम कर लो. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच अमंग द फॉलोइंग प्रोवाइड एक्सेस ऑफ पीयर रिव्यूड जर्नल, शोध गंगा, शोध सिंधु, शोध शुद्धि या फिर ऑल द अबव. आई थिंक ये भी सबको आता होगा मैम, इसके लिए भी 10 सेकंड से ज्यादा टाइम नहीं है मैम, बहुत रिपीट करवाया है ये कॉन्सेप्ट. Yes, Suparna. Yes, Chitali. Very good. Very good. Ma'am, Bernali ne to clearly likh diya hai. RMS plus SSA plus education is equal to Samagra. Great, great students. Suparna, Chitali, Bernali, Anjali. ये तो हमें मैम, इनको टॉपर्स है मैम, ये देख लेना, इंटरव्यू लेनी पड़ेगी इनकी जब ये टॉप करेंगे. बिल्कुल मैम. तो काफी मैम इस क्वेश्चन में भी मिक्स्ड आंसर्स आ रहे हैं, जितना एक्सपेक्टेड था उतना सही नहीं आ रहा. ओहो ग्रेट, तो चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है. तो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर बी, शोध सिंधु. क्योंकि शोध गंगा पे क्या है, आपको लोगों के पीएचडी थीसिस मिलते हैं. देन शुद्धि के अंदर, शुद्धि वर्ड से ही आपको समझ आ रहा है कि आप किसी मिस्टेक प्रूफ कर रहे हो. दैट मींस इट्स रिलेटेड टू प्लैगरिज्म डिटेक्शन सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है. एंड ऑल द अबव इज नॉट द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट इज मैम, पॉलो फ्रायर कॉल्ड एनालिसिस discussion and action for change as transmission of knowledge, critical thinking, praxis ya fir reflective analysis. Go for it children. ये भी मैम 10-15 सेकंड्स का आंसर. बिल्कुल मैम, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है. पॉलो फेयर पे बच्चे ऑलरेडी पिछले 3-4 महीने में 2-3 बार रिपीट हो चुका है मैम. अभी देखो ये लोग गलत आंसर कर रहे हैं, ये कंफ्यूज हो गए हैं दो चीज, दो ऑप्शंस के बीच में. मैम पॉलो फेयर से तो इनको क्रिटिकल थिंकिंग तो वैसे ही आ जाता है. हाँ तो मैम इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर Praxis. Critical pedagogy concept दिया था Paulo Freire ने. Critical thinking तो बहुत wide concept है, तो इसीलिए कहते हैं question options आराम से पढ़ा करो, आता तुम्हें सब कुछ है. तो इसको उन्होंने term दिया था तीन चीजों को, analysis, discussion and action को praxis, और उन्होंने concept दिया था critical pedagogy, और of course उसके अंदर reflective analysis भी आता है, but यहाँ पे जो term है वो है praxis. एंड आपके लिए एक्शन सबसे बड़ा कीवर्ड था प्रैक्टिस के लिए, अल्टीमेटली प्रैक्टिस एक्शन थ्योरी इन एक्शन तो सबसे इंपॉर्टेंट था. चलिए मैम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. मैम बिल्कुल बिल्कुल मैम. सो मैम ये शायद ठीक है. The great sociologist who held the view that education does not bring about social change, rather the social change results into an educational change, was given by McDowell, Aristotle, Durkheim, or Dewey. मैम देखो बच्चों को याद है कि आपने थोड़े दिन पहले प्रैक्सिस के बारे में पढ़ाया था. मैम आज भी किसी ने पूछा था कॉन्सेप्ट क्लास में. हाँ. और कुछ और रहे थे लेकिन पूछ रहे थे ये. करेक्ट मैम, ये आ रहे बच्चे लिख रहे हैं. रुबीना कह रही है कि इट इज एक्शन ओरिएंटेड. मैम आप मुझे ये बताओ, अगर हमने इनको आज कराया कल कराया फिर इतने रॉन्ग आंसर्स क्यों आए? मैम वही क्रिटिकल
क्रिटिकल वो फॉलो फेयर इज इक्वल टू क्रिटिकल मैम आई नो इनका कीवर्ड है मैम फॉलो फेयर इक्वल टू क्रिटिकल हाँ बस जहाँ पे आ गया लगा दो तो इस क्वेश्चन को भी मैम बच्चे काफी स्पीड से आंसर कर पा रहे हैं मेरे को जो कि करेक्ट आंसर तो चले मैम फिर इस क्वेश्चन हाँ जी मैम हाँ जी The correct answer for this question is option number C, that is Gurgeem, जिन्होंने कहा है education does not bring about social change, rather social change लेके आता है educational change को. And वैसे ही दोनों interrelated हैं दूसरे से. Next question, ma'am. So which of the contemporary educational theories will endorse the view that the only type of adjustment to which education should lead is adjustment to the truth which is universal and unchanging. Progressivism, existentialism, perennialism, ya fir essentialism. मैम बड़े ना मजेदार कमेंट्स भी बच्चे लिखते हैं कि मैम वो बच्चे क्लास में नहीं होंगे जिन्होंने गलत आंसर दिया है. Very good, very good. Many of you are giving the right answer. Fantastic. Well done, well done. So, चलते हैं मैम इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की तरफ. The correct answer for this question is option number C, that is Perennialism जो कॉन्सेप्ट है वो ये बोलता था कि हमें वो क्लासिकल वैल्यूज इटर्नल वैल्यूज जो है वो हमेशा सोसाइटी को पढ़ानी चाहिए. एवोल्यूशन हो आगे बढ़े प्रोग्रेसिविज्म हो लेकिन जो है हमें वैल्यूज इटर्नल वैल्यूज एब्सोल्यूट वैल्यूज जो है वो हमेशा करिकुलम में डाल के रखनी चाहिए. और एग्जिस्टेंशियलिज्म और एसेंशियलिज्म दोनों एक दूसरे के बिल्कुल विपरीत हैं ऑपोजिट हैं तो वो आंसर हो ही नहीं सकते थे. इसका सिंपल आंसर था पेरिनियलिज्म. The next question, list 1 contains the characteristics of validity measures and list 2 is the type of validity. You have to match the characteristic of the validity along with the type of validity. So measure of product performance, unobservable psychological entity or representation of substance, knowledge structure and the fourth one is extent of agreement between two measures. तो आपको बताना है कंटेंट प्रेडिक्टिव कॉन्करेंट और कंस्ट्रक्ट को आपस में करेक्टली मैच करना है. और वो सभी बच्चे जिन्होंने मेरी क्लास अटेंड की थी वैलिडिटी वालों प्लीज सही आंसर करना ठीक है. ये भी कॉन्सेप्ट किया मैम इन्होंने अभी ना और मैम इस क्वेश्चन में कुछ बहुत ही बड़ा हिंट है जिसको देख लिया ना ये क्वेश्चन उसका गलत और मैम मैं देख पा रही हूँ काफी बच्चे इस क्वेश्चन का ऑटोमेटिकली करेक्ट आंसर दे रहे हैं. मुझे लग रहा है इन्होंने वो हिंट देख लिया होगा. हाँ मैम दो चीजें हैं या हिंट देख लिया है या ऑप्शन रटी हुई है दो चीजें है. हाँ मामिता बिल्कुल बिल्कुल इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की तरफ. द करेक्ट आंसर इज एंड इज ओनली ऑप्शन नंबर ए और सबसे बड़ा हिंट था आपका एक्सटेंड ऑफ अग्रीमेंट बिटवीन टू मेजर्स दैट इज योर कॉन्करेंट वैलिडिटी सबसे बड़ा इंडिकेटर था. सेकेंड आपका इंडिकेटर था कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ सब्सटेंसिव नॉलेज स्ट्रक्चर की बात हो रही है तो ऑटोमेटिकली वो कंटेंट पर ही जाएगा. एंड प्रिडिक्टिव इज समथिंग व्हिच इज नॉट ऑब्जर्वेबल आप हिंट ले रहे हैं आप अपनी तरफ से इमेजिन प्रिडिक्शंस कर रहे हैं क्लियर दैट इज योर ऑप्शन नंबर सॉरी प्रिडिक्टिव रहेगा आपका मेजर ऑफ द प्रोडक्ट एंड परफॉर्मेंस की जो आप अपनी तरफ से अज्यूम कर रहे हैं कि क्या आपका करेक्ट आंसर होने वाला है. एंड कॉन्स्ट्रक्ट इज व्हाटएवर अनऑब्जर्वेबल साइकोलॉजिकल एंटिटी यू आर यूजिंग फॉर इट. सो ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट वन 2, 4, 6 एंड बी सेकेंड वन थर्ड वन सॉरी. सो दैट वॉज ऑल फॉर द टुडे सेशन. Answer number is the correct one. Now we come to the end of the session. Ma'am, कल आपका session रहेगा बच्चों के साथ. मैम कल नहीं है थर्सडे को होगा.
7 o'clock. और ऐसा नहीं है मैम, हम देखो देखो वी आर गोइंग टू गिव देम सरप्राइजेस, कुछ नहीं पता हम कब बिल्कुल मैम इनको मिलते रहेंगे. तो प्रियंका मैम आपसे मिलेंगे अब 7 PM ऑन द ऐप ऑन थर्सडे, और मैं मिलूंगी कल आपको 6:30 PM ऑन द ऐप. थर्सडे को मैं नहीं मिलूंगी, थर्सडे को मैम मिलेंगी, कल मैं मिलूंगी आपको 6:30 PM ऑन द ऐप. तो भूलिएगा मत मुझे ज्वाइन करना और मैम को ज्वाइन करना कल 6:30 PM और परसों 7 PM. सो होपिंग टू सी यू ऑल इन दी कमिंग सेशंस ऑन वेंसडे एंड थर्सडे. ठीक है, सो विद दिस वी टेक द एंड एंड थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स फॉर बीइंग सच गुड पार्टिसिपेंट्स एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. कीप डूइंग वेल एंड स्टडी हार्ड and work even more, study even more so that you are able to clear your net GRF this time. And over to you ma'am. कोर्स वाले बच्चों शाम को तो आना ही आना है, कोर्स की क्लासेस होंगी आपके लिए, ठीक है, तो वो नहीं भूलना. एंड यस मैम एंड आई वी बोथ विल सी यू ऑल द कोर्स स्टूडेंट्स टुमारो एट द सेम टाइम. एंड ऑल दोज व्यूअर्स हु आर विद अस ऑन यूट्यूब एंड प्री ऐप सेशंस ऑन द ऐप्स, यू सून मैम आपको कल मिलेंगे, उसके बाद मैं आपको मिलूंगी, एंड देन वी आर गोइंग टू कम अप विद बहुत सारे सरप्राइज सेशंस हम आपके लिए लाने वाले हैं, मैराथन लेके आने वाले हैं. और अगर आप अपनी तरफ से कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं तो आप हमें यू नो यू कैन रीच आउट टू अस वेदर ऑन टेलीग्राम और ऑन अवर यूट्यूब कमेंट सेक्शन. एंड डेफिनेटली यू नो वी पीपल आर एट योर कमांड, तो आपका जो भी चॉइस है डू लेट अस नो, और हम अपनी तरफ से तो आपके लिए सरप्राइज सेशंस लेके आते रहेंगे. सो प्लीज टेक वेरी गुड केयर ऑफ योर सेल्फ चिल्ड्रेन एंड ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू. मैम ओवर टू यू. अब सर क्वेश्चन नंबर 4 आपसे ये पूछ रहा था कि कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले कौन कौन से स्टेप्स आते हैं गैगनी की लर्निंग थ्योरी के डिजाइन के अकॉर्डिंग. तो आपको बताना था जो लर्निंग थ्योरी दी गई है गैगनी के द्वारा उसमें कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले क्या क्या आता है. तो रूल लर्निंग आता है, साइन लर्निंग आता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग आता है, वर्बल एसोसिएशन आता है, या स्टिमुलस रिस्पांस लर्निंग आता है. तो अक्सर स्टिमुलस रिस्पांस तो पहला स्टेप है, यानी वो कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले आता है, देन वर्बल एसोसिएशन भी उससे पहले आता है, एंड साइन लर्निंग भी उससे पहले आता है, बाकी कॉन्सेप्ट लर्निंग के बाद में आता है. तो क्वेश्चन आपसे सिर्फ ये पूछ रहा था कि कॉन्सेप्ट लर्निंग से पहले क्या आता है. सो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ द सेशन. Take care, students. Bye bye. See you all at 6:30 PM tomorrow on the app. And ma'am, milenge aapse Thursday ko 7 PM on the app. Bye, students. Take care. No, Arpana, no time has changed. We will be meeting at the same time. Time same hai, Arpana. Paid classes ke liye alag hai. In classes ke same time hi hai. So, bye, students. Take care. And ma'am, shall I end the meeting now? Yes, ma'am. See you guys all tomorrow. Bye, children. Bye, ma'am. Take care. Thank you, ma'am. Bye. Good to have you with us. Bye, ma'am. Bye-bye. Bye-bye.